हाय गाइस, आई होप एवरीवन इज सेफ एंड फाइन। आज मैं लेके आया हूँ ऑप्टर मिनी यूपीएस प्रोडक्ट। ओके, ये करता क्या है बेसिकली, ये लाइफ आपकी बहुत इजी बना देगा अगर आप वर्क फ्रॉम होम करते हो। तो लाइक मी, आई डू वर्क फ्रॉम होम, तो मेरे लिए ये जस्ट लाइक ए बेस्ट थिंग टू हैव। एंड व्हाट इज दिस एग्जैक्टली, ये 2000 mAh बैटरी है इसके अंदर, विच इज कॉल्ड ए यूपीएस। एंड जो पावर चाहिए इसको 12 वॉट। सपोज करो आपके घर में जितने भी ब्रॉडबैंड इंटरनेट है, आपके घर में जितने भी वाईफाई राउटर लगे हुए हैं, जब कभी लाइट चली जाती है तो आपको, सपोज करो आप घर से काम कर रहे हैं, राइट, इफ यू आर डूइंग वर्क फ्रॉम होम और आपकी अर्जेंट कोई मीटिंग चल रही है और आप उस केस में नहीं चाहते कि आपका इंटरनेट इंटरप्ट हो या फिर आपके इंटरनेट की वजह से आपकी इंपॉर्टेंट मीटिंग में कुछ इशू है और या फिर इंटरनेट आपका डाउन हो, सिंपल इज दैट। सो ये इट इज नॉट अबाउट ओनली द इंटरनेट, बट आई यूज दिस फॉर ओनली फॉर इंटरनेट ओनली, माई ब्रॉडबैंड इंटरनेट। इस वीडियो के अंदर मैं इसको अनबॉक्स करूंगा, इस वीडियो के अंदर मैं इसके अंदर दिखाऊंगा कि क्या क्या है, और थर्ड, इस वीडियो के अंदर आई विल शो यू हाउ टू यूज दिस यूपीएस एंड डेमो इज देयर, इंस्टॉलेशन इज आल्सो देयर। So in this video complete information is there, unboxing, installation, live demo, okay, all three things are there. I hope ये वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव हो, स्पेशली आज के सिनेरियो में जहाँ पे मोस्ट ऑफ द पीपल्स आर डूइंग वर्क फ्रॉम होम। तो इसमें एग्जैक्टली है क्या, सबसे पहले इसको अनबॉक्स करते हैं जल्दी से। ये मैंने दो लिए हैं बेसिकली, इसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डालूंगा कि आई ऑल्सो बॉट दिस फ्रॉम अमेजॉन ओनली। ओके, तो इसके अंदर सबसे पहले क्या है, थैंक यू फॉर परचेजिंग, एंड आप देख सकते हैं इसमें लिखा हुआ है इंस्टॉलेशन मैनुअल कि आपको कैसे इसको इंस्टॉलेशन करना है। आई बॉट दिस टू बिकॉज आई हैव वन ब्रॉडबैंड राउटर एंड अदर इज द वाईफाई राउटर, एंड सिमिलरली सो टू आई बॉट इट। दिस इज द नॉर्मल फॉर्म and this is the one simple pocket friendly. So if you ask me, this is the power of this normal UPS. You can carry in this pocket and this, and जो मैंने इसको यूज किया है, it will give you 4 to 5 hours बैकअप। मीन्स अगर आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी नहीं है, इन्वर्टर भी अगर है, उससे भी कुछ इशू आ रहा है, इंटरनेट कैन वर्क अप टू 5 hours विथ दिस। अब ये मत बोले कि ये इंटरनेट देता है, नहीं, दिस इज नॉट गिव यू द इंटरनेट, दिस विल गिव यू द पावर। ओके, रिमेंबर दैट दिस इज यूपीएस। ओके, सो आप इसको और कहाँ यूज कर सकते हैं, अल्टरनेटिवली आप इसको सीसीटीवी में यूज कर सकते हैं, कुछ लैपटॉप को पावर देने के लिए यूज कर सकते हैं, और जहां पर भी आपका ये वाला पोर्ट अवेलेबल है, दिस पोर्ट, यू कैन सी 2 पोर्ट्स आते हैं इसके अंदर। जिस भी डिवाइस के अंदर, चाहे सीसीटीवी हो गया, आपका लैपटॉप हो गया, आपका इंटरनेट हो गया, कहीं भी अगर इस तरह का पोर्ट है, यू कैन प्लग इट एंड यू जस्ट सिंपली स्विच इट ऑन फ्रॉम हियर एंड दैट्स इट। इसको चार्ज कैसे करना है, इसको ऐसे चार्ज करना है, तो निकालते हैं पहले। एक तो ये है इसके अंदर, एंड दिस इज वन केबल, ये जॉइंटर केबल है। सपोज करो आपके पास में कोई और पोर्ट है अदर साइड में, तो आप इसका पोर्ट इसमें कनेक्ट करेंगे एंड देन ये वाले पोर्ट आप कहीं और यूज कर सकते हैं। ओके, दैट्स इट, और इसके अंदर कुछ नहीं है इसके अलावा। सिमिलरली दिस वन इन द ब्लू कलर एंड सिमिलरली दिस हैविंग 2 केबल। तो 2 डिवाइस, 2 केबल्स को रखते हैं साइड में। ये 2 केबल है अलग से जॉइंटर के लिए। सो इफ यू आस्क मी, these are the 2 devices. One is for the broadband and one is for the Wi-Fi router. Okay, simple. And आप इसको प्लग कीजिए अपने ब्रॉडबैंड राउटर में या वाईफाई राउटर में, और यहाँ से स्विच इट ऑन। ओके, तो हुआ क्या, सपोज करो मैंने इसको लाइव डेमो है, इसमें आप देख सकते हैं। तो बताना लास्ट में आपको ये वीडियो कैसी लगी। आई होप यू लाइक दिस वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है और इंफॉर्मेटिव लगती है, प्लीज लाइक, सब्सक्राइब माई यूट्यूब चैनल। ओके, आई थिंक अब नेक्स्ट सेक्शन में जाते हैं, विच इज अ लाइव डेमो और इंस्टॉलेशन। बिफोर दैट, यू कैन बाय वन ओनली। ओके, अगर आपके पास में ब्रॉडबैंड नहीं है और आपके पास में ओनली वाईफाई राउटर है, यू कैन बाय वन। ओके, सो बट आई हैव 2 डिवाइसेस, सो आई बॉट 2। हाँ, तो अब लाइव डेमो शुरू करते हैं।
लाइव डेमो में क्या क्या जैसे आपको अनबॉक्स करते दिखाया है। मेरे पास 2 वाईफाई राउटर है, तो इसके लिए मैंने दो मंगाए हैं ऑर्डर करके। सो वन इज़ दिस Opta Mini UPS 12 watt, okay, that is the one, and that is the another one. This is also having it same 12 watt DC. So अगर आपके घर में 12 watt DC का राउटर है, वाईफाई राउटर, तो उसके लिए या उससे कम है तो दोनों के लिए काम आएगा। तो हमें क्या क्या चाहिए, 2 राउटर, और इसके साथ में एक केबल आती है जिसको बोलते हैं जॉइंटर। ये आप जैसे देख रहे हैं, इसका एक साइड होगा जहाँ पे आपका जो मॉडेम में जो केबल लगा होता है पावर का, वो इनपुट लगेगा, एंड अदर साइड यू कैन पुट इट इन द राउटर डायरेक्टली, ओके। तो ये बेसिकली 3 थिंग्स वी रिक्वायर, 2 मिनी यूपीएस एंड द 1 इज द पावर केबल। अभी कनेक्ट किया हुआ है ये वाईफाई से। वाईफाई का मैं आपको दिखा देता हूँ। यू कैन सी दैट इट्स CR7 कनेक्टेड। तो ये मेरा वाईफाई कनेक्टेड है अभी, और जो लोग टेक्निकल हैं वो ये समझ सकते हैं कि मैंने अभी पिंग लगाया हुआ है जिस कॉल्ड 8.8.8.8। दैट्स मीन ये गूगल के DNS को चेक कर रहा है कंटिन्यूसली, ओके, कि आप रीचेबल है या नहीं है। एंड थर्ड, इन द लेमन लैंग्वेज व्हाट इट डज एग्जैक्टली, वन मोर थिंग, अगर ये कहीं पे भी ये रिप्लाई आपको दिख रहा है, रिप्लाई अगर कहीं भी नहीं दिखेगा दैट्स मीन आपका इंटरनेट ब्रेक हो गया। सो बेसिकली हम फेल ओवर करेंगे कि लाइट चली जाए, कुछ भी हो जाए, एनीथिंग हैपन, बट हमारी मीटिंग इंटरप्ट नहीं होनी चाहिए, या फिर हम कुछ इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं वो इंटरप्ट नहीं होना चाहिए फॉर दैट। सो इसको मैंने लगाया हुआ है टू टेस्ट इट आउट, ओके। एंड अनदर साइड आई हैव प्लेड वन ऑफ माई वीडियो, यू कैन सी दैट it's buffering and it's playing well, okay. Now we do another connectivity, okay. How we do that? As I mentioned, 2 devices and the 1 cable. अभी ये मेरा है 2 वाईफाई राउटर। इसमें आप देख रहे होगा ये ब्रॉडबैंड है जो कनेक्शन आया है, और साथ में इसके साथ में ये वाईफाई कनेक्टर जिससे मेरे को वाईफाई सिग्नल मिल रहा है, ओके। अभी ये दोनों ऑन है एंड इन दोनों के थ्रू ही मेरा इंटरनेट चल रहा है इस लैपटॉप में, ओके। इवन दो वीडियोस भी चल रही है, यू कैन सी दैट। अब इसको हम इसको कनेक्ट करते हैं जो हमने ये, ठीक है। इसको सिंपली क्या करना है, ये जो पावर केबल है, सबसे पहले ये जो वाईफाई राउटर है इसको निकालते हैं। इसको पॉज करते हैं वीडियो को। तो इसको निकालते हैं, तो पावर ऑफ हो गया। अभी आप देख सकते हैं पावर ऑफ हो गया इसका, ठीक है। अब इसको लेके आते हैं, और इसका जो ये वाला इनपुट है, दिस वन वी हैव टू कनेक्ट हियर। You can see that it's inserted, okay. There is no power cable now. अब मैं इसको सिंपली यहाँ से ऑन करूँगा, you can see it's on, ठीक है। और मैं देख सकते हैं मेरा वाईफाई राउटर भी ऑन हो गया। सिंपली मैं दूसरे वाले को भी ऐसे ही करता हूँ। दूसरे वाले का जो पावर केबल है ये निकाल दिया है। नाउ यू कैन से इट्स ऑफ, ओके। अब हम इसको कनेक्ट करते हैं। इसका ये वाला इनपुट इसमें इंसर्ट किया, ठीक है। और इंसर्टेड। अभी हम इसको ऑन करते हैं। ये ऑन हुआ, इमीडिएट के भी ये भी ऑन होगा। You can see it's on. Now अभी आप देख सकते हैं मेरे जो दोनों वाईफाई राउटर्स हैं, ये ब्रॉडबैंड राउटर है एंड ये मेरा वाईफाई राउटर है। दोनों मेरे ऑन हैं विदाउट इलेक्ट्रिसिटी, मींस एक मेरा इस यूपीएस से ऑन है एंड सेकंड मेरा
इस यूपीएस से होना है। सो मेरे दोनों इस वक्त ऑन है। नाउ यू कैन सी। अब लेट्स सी, देखते हैं कि अभी आप देख सकते हैं इंटरनेट आ चुका है। ठीक है, वीडियो प्ले करके देखते हैं। यस, इट्स वर्किंग फाइन। कोई और वेबसाइट खोल के देखते हैं। गूगल भी खुल गया है, जीमेल। इट इज वर्किंग फाइन। ओके, दैट्स मीन इट्स वर्किंग फाइन विदाउट इलेक्ट्रिसिटी। Okay, you can see it is now connected and it's working fine. Now what we will do one more testing in this. अभी इतना तो पता चल गया है कि without electricity means without जो उसका पावर कोड, जो पावर गेटवे जो आपका राउटर और वाईफाई राउटर के साथ जो है ये उससे ऑन नहीं है। अब एक काम करते हैं कि ऐसा होना चाहिए कि इससे भी चलता रहे और मेरा पावर भी चलता रहे। तो उससे क्या होगा कि मेरे को इसको चार्ज नहीं करना पड़े, इसको कभी चार्ज ना करना पड़े। और जैसे आप इसको देख रहे हैं, इसमें एक चार्जिंग पॉइंट भी है। तो जो केबल मेरी ये वाईफाई राउटर में लगी हुई थी, मैं इसको इसमें इंसर्ट कर दूंगा, इसमें, इस पोर्ट में। इससे क्या होगा कि मेरे पास 2 पावर सोर्स होंगे, बेसिकली जैसे पावर बैंक में होता है। पावर में मैं इसमें लगा दूंगा। इससे क्या होगा कि ये चार्ज भी, अगर इन केस ये डाउन होगा तो फिर आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है, ये कंटिन्यूसली चार्ज भी होता रहेगा और इससे आपके वाईफाई राउटर को पावर भी मिलती रहेगी। सो लेट्स डू दैट। सो व्हाट आई विल डू, आई जस्ट कनेक्ट दिस। ओके, नाउ आई कैन से दैट कि अब ये मेरा चार्ज भी हो रहा है और इससे मेरा यूपीएस भी जा रहा है विदाउट एनी। सिमिलरली मैं दूसरे राउटर को भी ऑन करता हूँ, ऐसे ही उसको चार्जिंग पर लगाता हूँ। इसका ये पॉइंट, यस। सो नाउ अभी के सेटअप में क्या है मैं आपको फिर से समझा देता हूँ। ये जो केबल है ये वाईफाई राउटर में लगा हुआ था, ये वाला केबल। ओके, दिस केबल इज इनसाइड इन द वाईफाई राउटर। मैंने उसकी निकाल के इसमें लगा दिया है और जो मेरे वाईफाई राउटर को पावर मिल रहा है वो इस यूपीएस से मिल रहा है। सो इससे बेनिफिट क्या होगा कि कभी भी आपका इंटरनेट डाउन नहीं होगा। सो सपोज करो इलेक्ट्रिसिटी गया तो आपका ये पावर बैंक काम करेगा, यूपीएस काम करेगा। अगर यूपीएस डाउन हुआ तो आपका ये इलेक्ट्रिसिटी काम करेगा। सो दैट्स मीन यू विल सी सीमलेस इंटरनेट एंड यू विल सी नेवर इंटरनेट इज गोज डाउन। सो दैट इज ए परफेक्ट। आप ये इसीलिए ये मैंने खुद अपने लिए परचेज किया है, बिकॉज आई डू वर्क फ्रॉम होम अलॉट। तो वर्क फ्रॉम होम यूजर्स के लिए तो दिस इज द बेस्ट थिंग टू हैव इट, बिकॉज इसके थ्रू आप इंटरनेट आपका कभी नहीं डाउन होगा और जो भी आपकी इम्पोर्टेंट मीटिंग्स हैं वो कभी आपको बैड फील नहीं होगा कि यार मेरा इंटरनेट डाउन हो गया। सो इंटरनेट इज ऑलवेज अप। सो आई एम यूजिंग दिस फ्रॉम द लास्ट आई कैन से 1 month and it's working perfectly fine. So that's why I thought so कि मुझे इसके ऊपर वीडियो बनाना चाहिए, बिकॉज आजकल लोग घर से काम कर रहे हैं तो इंटरनेट का इश्यूज रहता है, तो वो उसको फिक्स करने के लिए दिस इज द बेस्ट थिंग टू डू। ओके, अब एक काम करते हैं, सपोज करो इलेक्ट्रिसिटी गया, ओके, और मैंने जैसे आपको देख रहे हो यहाँ पे ये इंटरनेट कंटिन्यूसली चल रहा है। ओके, और हम एक और टेस्ट केस करते हैं, क्या है, इंटरनेट को डाउन, मतलब नॉट इंटरनेट, पावर सप्लाई को निकालते हैं। इट मीन इलेक्ट्रिसिटी गॉन, एंड इलेक्ट्रिसिटी निकालने के बाद में क्या कुछ यहाँ पे आरटीओ आता है, मीन्स रिक्वेस्ट टाइम आउट, या फिर कुछ इशू आता है इंटरनेट में। जैसे वीडियो चल रहा है बैकग्राउंड में, इसका वॉल्यूम कम कर देता हूँ। तो ऐसा कुछ होता है क्या? अगर मैं, तो क्या करेंगे हम इसमें 2 टेस्ट केसेस में, पहले निकालेंगे पावर केबल यूपीएस से एंड देन टेस्ट इट आउट कि कुछ इशू आता है। अगर नहीं आता देन हम क्या करेंगे टू सी दैट कि इज देयर एनी आरटीओ, इज देयर एनी इशू, मेरी कोई मीटिंग पे तो रिस्पॉन्ड कुछ खराब नहीं होगा ना। तो सिंपल इज दैट। जो ये पावर कोड है जहाँ पे मैंने लगाए हुए हैं दोनों यूपीएस, दोनों ब्रॉडबैंड एंड दोनों वाईफाई राउटर एंड द ब्रॉडबैंड, इसको क्या करते हैं, इसको पावर ऑफ करता हूँ। लेट्स सी क्या होता है। पावर ऑफ, ओके, सो पावर ऑफ मीन्स कि अभी आप देख सकते हैं पावर नहीं जा रही है इन दोनों राउटर पे, बट क्या मेरा इंटरनेट डाउन हुआ? नहीं, माई इंटरनेट स्टिल वर्किंग परफेक्टली फाइन।
even though you can say video is still playing. So that's the beauty of this solution. इलेक्ट्रिसिटी गया उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपके इंटरनेट पे. अब मैं इसको पावर ऑन करता हूँ. लेट्स सी कि पावर ऑन करने के बाद में कुछ चेंजेस आते हैं क्या. पावर ऑन, कोई एनी इशू नो, सब कुछ चल रहा है मस्त. दैट्स मीन इधर पावर गई या आई आपको कोई पता नहीं चलेगा. आपका इंटरनेट सीमलेस वर्क करेगा. सो आई होप यू लाइक दिस वीडियो गाइस. Please like and subscribe my YouTube channel, and I feel this will be very useful to everyone who do work from home, and this setup is very good for me. So I'm using this, so I feel it's very good. Thank you guys. I